देखिए दोबारा से मिलवाती हूँ मैं आपको ये छोटे से पक्षी से। ये देखो छोटा सा बच्चा, ये ना सुबह अंदर आ गया था, मुझे लगा था ये निकल गया होगा। अभी देखा ये दरवाजे के पीछे बैठा हुआ था, दरवाजा खोला मैंने, ये बंद किया, पीछे था वो, तो तभी ये निकला। बेचारा भूखा है। अब देखो इसको मैं पानी पिला रही हूँ। भूखा है बेचारा, प्यास भी लगी हो, भूख भी लगी है इसको। अब इसको खाने को दूंगी कुछ मैं। छुट के भागने की कोशिश कर रहा है कुछ खिलाती हूँ इसको, देखते हैं क्या खाएगा ये। कल मैंने आम रखा था ऐसे मैश करके, यूँ मैश कर करके ये इन्होंने खा रखा था। अभी रखती हूँ कुछ इनके लिए, इसको यहीं पे खिला के देखती हूँ।